फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं आज की नई वीडियो में। तो फ्रेंड, ये जो सेट देख रहे हैं मेरे हाथ में Realme C2। तो फ्रेंड, इसमें मैं आज आपको बताऊंगा कि रिंगटोन कैसे लगाते हैं। ओके फ्रेंड, तो फ्रेंड चैनल पर पहली बार है तो चैनल को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि रिंगटोन कैसे लगाते हैं। क्या करना होगा, जो आपको सेटिंग जो है सेटिंग को जो है ओपन कर लेना है। देखिए मैं यहाँ से सेटिंग जो है ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए क्या होगा, यहाँ पर जो है साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा। देखिए इस पे जो है आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए रिंगटोन का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे। तो जो है कि इस पे आपको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद देखिए आपके फ़ोन में कई प्रकार की रिंगटोनें आएगी। जैसे मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए कई प्रकार की रिंगटोनें आ रही। देखिए इसी प्रकार के आपके फ़ोन में रिंगटोनें हैं अलग अलग प्रकार की। अगर आप जो है कि इसमें से पसंद कोई नहीं आती है तो देखिए सिलेक्ट फ्रॉम फाइल पे आप जा सकते हैं, जो कि आपके फ़ोन में होगी। देखिए ये देखिए तो आप जो है इसमें से अपनी मनपसंद रिंगटोन लगा सकते हो। ओके फ्रेंड, आई होप फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आई हो। चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार।